বিগত চার পাঁচ মাস ধরে উত্তরবঙ্গের সীমান্ত দিয়ে স্বেচ্ছায় বাংলাদেশে ফিরতে চাওয়া অনুপ্রবেশকারীদের সংখ্যা তাৎপর্যপূর্ণভাবে বৃদ্ধি পেয়েছে এই প্রবণতা একদমই নতুন আগে কখনোই কোনো অনুপ্রবেশকারী স্বেচ্ছায় বাংলাদেশে ফিরতে চেয়ে বিএসএফের কাছে আবেদন করেননি এখন অনেকে এসে বিএসএফ এর সঙ্গে যোগাযোগ করছে কেউ বা সীমান্তের নিকটবর্তী গ্রামে এলে সেখান থেকে বিএসএফ তাদের নিয়ে এসে বিজিবির সঙ্গে যোগাযোগ করে দেশে ফেরত পাঠাচ্ছেন তিনি এর উত্তরবঙ্গ ফ্রন্টিয়ারের আইজি মুকেশ তিয়াগি বলেন বিগত চার থেকে পাঁচ মাসে তারা একশো ছেচল্লিশ জন অনুপ্রবেশকারীকে বাংলাদেশে ফেরত পাঠিয়েছেন পাশাপাশি অবৈধ অনুপ্রবেশও অনেকটাই কমেছে বলে দাবি করেন তিনি তবে এসআইআর প্রক্রিয়া চালু হওয়ার কারণেই এই অনুপ্রবেশ কিনা সে প্রসঙ্গে সরাসরি কিছুই বলতে চাননি বিএসএফ কর্তা पिछले कुछ महीनों से जो स्वेच्छा से जाने वाले लोग हैं उनकी संख्या बढ़ी है ऐसे लोग बॉर्डर पर आते हैं हमको या तो हमारे पास आ जाते हैं या फिर वो निकट गांव में आते हैं हमसे खबर मिलती है और हम उनको वहां से लेके आते हैं और स्वेच्छा से जाने वाले हम उनको आगे जो हमारे दूसरी एजेंसी है उनको हैंड ओवर कर रहे हैं बीजीबी को जो काउंटर पार्ट किया ले रही है उनको फ्रंटियर से कितने संख्या में आप लोग वापस किया आ, मैंने आपको बताया कि अभी पिछले दिनों में वन वन, वन कितना वन वन फोर्टी सिक्स वन फोर्टी सिक्स लोगों का आ, हम लोगों ने किया है वहाँ पर ये कितने दिनों में हुए हैं ये पिछले चार पांच महीनों का फिगर है ये ट्रेंड क्या पिछले सालों से अभी हुआ ये ट्रेंड नई ट्रेंड है ये ट्रेंड पिछले सालों में नहीं देखी गई थी स्वेच्छा से आने वाले लोग कभी नहीं होते थे जो हमको खबर मिल रही है कि कुछ वहां इंडस्ट्री, फैक्ट्री के अंदर बांग्लादेशी काम करते थे लेकिन वो फैक्ट्री वालों ने ही उनको निकाल दिया क्या बांग्लादेशी है आप जाइए अब ऐसे लोगों को जब काम नहीं मिल रहा है तो वो वापस अपने देश लौट रहे हैं এভরিডে মশলা দেশের স্বাদ একই সঙ্গে তিনি জানান উত্তরবঙ্গের চিকেন এলাকায় সীমান্ত নিরাপত্তা আরো কঠোর করা হয়েছে আগের পুরনো কাটাতারের বেড়া বদলে নতুন ধরনের বেড়া লাগানো হচ্ছে যা সহজে কেটে ফেলা সম্ভব নয় পাশাপাশি এই বেড়ার সঙ্গে কিছু কিছু এলাকায় সেন্সারও লাগানো থাকছে ফলে যে কোনো অনুপ্রবেশের চেষ্টাকে খুব সহজেই ধরে ফেলা যাচ্ছে গত দু থেকে তিন বছর ধরে চিকেন স্ন্যাক এলাকায় প্রায় পঁচাত্তর শতাংশ পুরনো কাটাতারের বেড়া বদলে ফেলা হয়েছে একই সঙ্গে সীমান্ত জুড়ে কুড়ি শতাংশ এলাকায় উচ্চমানের সিসিটিভিও লাগানো হয়েছে জওয়ানের সংখ্যাও আগের তুলনায় বেড়েছে অনেকটাই चिकन नेक के अंदर हम लोगों ने कुछ अपने डोमिनेशन को बढ़ाया है जिसमें हम संख्या बोलते हैं उसको बढ़ाया है वहाँ पर हमारी जो पुरानी फेंस थी उसको हम लगभग 75 रिप्लेस कर चुके हैं Uh, कुछ हमने वहाँ पर कैमरास और कुछ हमारे जो सर्विलांस इक्विपमेंट हैं उनकी संख्या बढ़ाई है और कुछ अपने जो मापदंड हैं हमारे जो तरीके होते हैं उनको अपने फॉलो किया है ड्रोन और कैमरा हाँ कितनी बढ़ाया आपने uh, और... पहले मैं कहूँगा कि पिछले साल तो कैमरास बिल्कुल नहीं थे uh, अगर हम पिछले साल के अगर रेजिंग डे पे अगर आप आए हो तो उस वक्त में तो कैमरास ना के बराबर थे लेकिन इस वर्ष में ओवरऑल बॉर्डर पर एक बड़ी संख्या में हमारे लग गए हैं मैं ये कहूँगा कि लगभग हमारा 20 परसेंट से ज्यादा का बॉर्डर है ऑलरेडी कैमरा इस तरह का कैमरा है दाश, दाश ये, ये पी टी हैं और ये कैमरा हमारे बुलेट कैमराज हैं जो कि एरिया में काफी दूर तक नजर रख रह पा रहे हैं शिलीगुड़ी सागर बागची रिपोर्ट